और बड़ी खबर इस वक्त की वाराणसी से है, जहां कफ सिरप तस्करी मामले में पुलिस ने बड़ा ऑपरेशन करते हुए 5 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि 3 आरोपी रोहनिया इलाके से पकड़े गए, जबकि 2 सरनाथ थाने की कार्रवाई में दबोचे गए हैं। खास बात यह है कि 1 हफ्ते पहले ही सारनाथ पुलिस ने विष्णु प्रकाश पांडे के खिलाफ केस दर्ज किया था, जो प्रयागराज और गोरखपुर से 1 लाख से ज्यादा सिरप की शीशी मंगाता रहा। वहीं जांच में खुलासा हुआ कि आरोपी ने माल कहां बेचा, इसकी पूरी जानकारी पुलिस को मिली है। अब एसआईटी की जिम्मेदारी गौरव बंसवाल के हाथ में है और जांच में तेजी आ गई है। वहीं 2 जनवरी को सरगना शुभम जायसवाल के पिता को भी कोर्ट में तलब किया गया था और वाराणसी से इस वक्त कफ सिरप तस्करी मामले में पुलिस ने बड़ा ऑपरेशन करते हुए कुल 5 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है।